हेलो किड्स, वेलकम टू न्यू वीडियो। आज हम करेंगे पेट एनिमल नेम, पालतू जानवरों के नाम। उससे पहले कुछ कलर देख लेते हैं। यह है हमारा ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर, रेड कलर, येलो कलर, पिंक कलर, स्काई ब्लू कलर। तो चलो बच्चों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा वॉच करना। डॉग, डॉग वन कुत्ता, D O G, डॉग मीन्स कुत्ता। नेक्स्ट काऊ, काऊ मीन्स गाय, C O W, काऊ मीन्स गाय। नेक्स्ट है रैबिट, रैबिट मीन्स खरगोश, R A B B I T, रैबिट खरगोश। नेक्स्ट है गॉट मीन्स बकरी, G O A T, गॉट मीन्स बकरी। नेक्स्ट है फिश, फिश मतलब मछली, F I S H, फिश, फिश मतलब मछली। वंस अगेन हम फिर पढ़ लेते हैं। डॉग कुत्ता, काऊ गाय, रैबिट खरगोश, गॉट बकरी, फिश मछली। ओके बच्चों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।